हेलो फ्रेंड्स, आलूज किचन में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक स्पेशल काढ़ा, जिसे पीने से आपके सर्दी जुकाम खांसी बुखार एलर्जी या फिर जमा हुआ बलगम है, जमा हुआ खांसी है, वो सब दूर हो जाएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 2 तेज पत्ता, साथ में 6 से 7 ये काली मिर्च है, 5 से 6 ये लौंग है, आधा चम्मच सौंफ लिया है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे मैंने बारीकी से काट लिया है। आप चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं। 1 चम्मच अजवाइन लिया है और 2 छोटे साइज 1-1 इंच के दालचीनी का टुकड़ा लिया है। तो चलिए बिना देरी किए हम शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक सॉसपैन को गैस से रख दिया है। इसमें हम 1 गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे और इसमें हम पूरी तरह से उबाल आने देंगे। पानी में बुलबुले बनना शुरू हो गए हैं। अब ऐसे में हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले तो तेज पत्ता है ना, वो ऐड कर देंगे। तो मैंने तेज पत्ता को पहले धो लिया था, आप धो जरूर लीजिएगा और इसमें उबाल आने देते हैं। देखिए पानी में उबाल आने लग गया है। इसमें हम क्या करेंगे, एक एक करके जो भी चीज़ें हमने ली हैं ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे इसमें ये दालचीनी, ये 1-1 इंच की 2 दालचीनी है, मैंने इसमें ऐड कर दिया। साथ में इसमें ऐड करेंगे लौंग, 6 कली है लौंग की। लौंग और तेजपत्ता थोड़ा सा पक गए हैं, इसमें अब हम ऐड करेंगे अदरक। तो अदरक को घिस के लीजिए या मेरे छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके लीजिए, ये अपनी चॉइस पे डिपेंड करता है। सभी चीज़ों में उबाल आ रहा है। एक बार चला के देख लेते हैं। तो ये अच्छे से पक रहा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे सौंफ। सौंफ में भी उबाल आ गया है। अब इसमें हम अजवाइन ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ सारी चीज़ों को एक साथ नहीं डाला, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक साथ जब हम सारी चीज़ यूज़ करते हैं ना, तो क्या होता है, ये कड़वा हो जाता है। तो आप थोड़ा थोड़ा जो रुक के इसे डालिएगा, थोड़ा थोड़ा पका पका के। और देखिए फिर से उबाल आ गया है। अब इसमें हम यूज़ करेंगे काली मिर्च। तो काली मिर्च को मैंने यहाँ कूट लिया है, इसे मैंने ऐड कर दिया। और इसे हम, चूँकि 1 गिलास पानी था, इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि आधा गिलास पानी नहीं हो जाता। तो बस इसे हाई फ्लेम पे ऐसे पकाते रहना है हमें। ये देखिए इसे चला लेते हैं। तो इसमें बहुत ही अच्छे से उबाल आ रहा है, आप देख सकते हैं। इसे मैं थोड़ा थोड़ा चला भी ले रही हूँ थोड़ी थोड़ी देर पे। तो बस मुझे इसे उबालते हुए पूरे 5 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम करेंगे फ्लेम को ऑफ। तो मैंने इसे ऑफ कर दिया और अब इसे हम किसी ग्लास में, किसी कप में छान लेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ ग्लास ले लिया है, इसके ऊपर हम रखेंगे छन्नी और अब हम इसमें काढ़ा छानेंगे। तो मैंने इसे बड़े वाले ग्लास से पानी डाला था और ये छोटा वाला ग्लास है, उससे 1 गिलास पानी ये पक के तैयार हुआ है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/2 टेबल स्पून शहद। नमक और चीनी का प्रयोग बिल्कुल मत कीजिएगा। शहद जो है ना, सर्दी जुकाम खांसी को रोकने में बेहद कारीगर होता है। इसे डाल के अच्छे से इसे मिला लीजिए और बस ये होममेड रेडमी जो है ना, बन के तैयार हो गई है। इसे आपको 5-5 चम्मच हर 4-4 घंटे पे लेना है। आपको 2 दिन में पूरी जकड़ी हुई खांसी होगी, बलगम होगा, सर्दी होगी, खांसी बुखार या फिर एलर्जी, छींक वाली जो बीमारी होती है ना, एलर्जी, वो सब इससे ठीक हो जाएगी। तो यकीन मानिए, मैंने इस नुस्खे को घर पे बहुत बार आजमाया है, बहुत कारगर नुस्खा है। इसे अब 2 दिन में ही आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे, किसी प्रकार की एलर्जी हो या कोई भी बीमारी हो। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।